क्या आप लोग भी खांसी से परेशान हैं? जैसे अभी सर्दी का दिन चल रहा है तो इसमें खांसी हो जाना कोई बड़ी बात नहीं है, हर किसी को खांसी हो जाती है। अगर आप भी खांस खांस के अगर आपके मुंह लाल हो जा रही है, कंठ में दर्द होने लगती है, सीने में दर्द हो जा रही है, तो आज जो हम आपको फार्मूला बताना जा रहा है, अगर इसको इस्तेमाल करते हैं तो इस्तेमाल करने के बाद ही इसका असर शुरू हो जाता है और बहुत ही जल्द आपको खांसी को रोक देगा। जो आज हम आपको फार्मूला बताने जा रहे हैं, इस नुस्खे को किसी बुजुर्ग ने लगभग मैं 6-7 साल पहले बताया था। मुझे भी पहले खांसी हुई थी और अभी भी हो जाती है, तो इसी फार्मूला को मैं लेता हूँ और इसको इस्तेमाल करने के तुरंत बाद ही आराम होने लगती है। उसको मैं बताना चाह रहा हूँ। सिर्फ इसमें आपको एक हल्दी की ज़रूरत पड़ती है। इस फार्मूले को 2 तरह से इस्तेमाल की जाती है, जो आपको आसान लगे उस तरह से आप इस्तेमाल करें, फ़ायदा सेम करेगा। पहला मैं बताना चाह रहा हूँ, 1 कप गुनगुना दूध लीजिए, उसमें मात्र आधा चम्मच हल्दी डाल लीजिए। उस हल्दी को डालने के बाद उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद धीरे धीरे चाय की तरह धीरे धीरे पी लीजिए। दूसरा तरीका बताना चाह रहा हूँ, आधा चम्मच हल्दी ले, उसको अपने मुंह में डाल लीजिए और धीरे धीरे चूसते रहिए, जैसे जो लार आपके पेट में जाएगा उसी के साथ धीरे धीरे उसके निकलते रहिए। इसका स्वाद कड़वा लगेगा, लेकिन इसका असर खाने के बाद ही शुरू हो जाती है। बहुत ही ज़बरदस्त का है। ये दिन में चाहे तो 2 बार भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे कितना भी आपको एक होता है कुकुर खांसी, उसको भी ठीक कर देता है। बहुत ही ज़बरदस्त। ठंडी के दिन में तो इसको इस्तेमाल करनी ही चाहिए। हल्दी बहुत ही अच्छा औषधि है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इससे अच्छे तरह समझ गए होंगे। अगर ना समझोगे तो फिर आप हमें कमेंट में बताएं, फिर हम आपको बताएंगे। सिर्फ वीडियो को देख लेने से कुछ फ़ायदा नहीं मिलता है, आप फार्मूलों को इस्तेमाल भी करें, तब जाकर आपको पूरा फ़ायदा करेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसे अच्छे तरह समझ गए होंगे, और जो लोग भी इस चैनल पर नए हैं वो लोग इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक आप खुश रहें, आबाद रहें। जय हिंद, जय भारत।